अगर आपका दिमाग शार्प और जीनियस वाला है तो ये बताइए इसको काटने पर क्या निकलेगा। जिनको लगता है लाल निकलेगा वो लाइक करके कमेंट में ए लिखें, और जिनको लगता है सफेद निकलेगा वो सब्सक्राइब करके कमेंट में भी लिखें। चलो काट के देखते हैं किनका बात सही होता है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी सेंड करता है। ये तो सफेद निकला।